Wedding preparations went up in smoke when two houses in Surankot Tehsil of Poonch gutted in fire, including marriage items turning into ashes. The tragedy has shook the entire area, turning a marriage home in an inconsolable state, as several people from the neighborhood had also rushed to the spot after the incident. रात को 2 बजे सर ये जब आग लग चुकी तो फायर ब्रिगेड वालों को हमने इतनी कॉल की कि जिसका हिसाब कोई नहीं है। फायर ब्रिगेड वाली गाड़ी बहुत लेट पहुंची और डीएसपी साहब उससे पहले आ गया। 2:30 बजे 2 बजे आग लगी, 2:30 पौने 3 के बीच में डीएसपी साहब आ गए। उसके बाद ये हम लोगों ने आग बहुत बचाई। जितना भी हमारा ये राशन पानी दाना था और मेरी भतीजी की शादी थी, 15 तारीख की बारात है, जो भी उसका दहेज था 1,00,000 1,50,000 रुपये हम गरीब लोगों ने लाया, वो भी जल के राख हो गया। फायर ब्रिगेड की जब गाड़ी आई तब तक मकान ही जल चुका था सर, आपके सामने है। उसमें बचा ही क्या, ये जो बच रहा है ये तो इन लोगों बलादरी की मेहरबानी है जो हमने काटा है इसको, वो काट के बचा है। आपके सामने फायर ब्रिगेड की गाड़ी अगर टाइम पे आ जाती तो चलो एक मकान चलता, 2 में से एक तो बचता, लेकिन दोनों लोग जल के राख हो गए। और सब मजदूर आदमी, इनमें से कोई भी आदमी मुलाजिम नहीं है, सब लोग मजदूर है। किसी के 4 बच्चे, किसी के 3 बच्चे हैं, किसी के 2 बच्चे हैं। कोई भी जो है वो फौज में नहीं है, पुलिस में नहीं है, ना किसी महकमे में है, किसी में नहीं है। सब गरीब लोग रहते हैं। और अगर रोड के करीब फायर ब्रिगेड की गाड़ी इतने बजे पहुंचती है तो बाकी लोगों का क्या होगा? अगर और कहीं आग लग जाए तो गांव में रहते हैं उन लोगों का क्या होगा? और ये बिजली वालों का ये हाल है, आप मौके पे देख सकते हो। एक पोल के ऊपर 8 कनेक्शन है, आप पूरा एरिया देख सकते हो, चेक कर सकते हो। The incident occurred early in the morning at about 1 a.m. when all the family members were fast asleep. The family members had a miraculous escape, and the locals said that the fire brigade vehicle came 8 hours later after the incident. But till then, everything was razed to ground. The district administration has assured to provide all possible help to the affected families. तो इसमें 8 कुंबे रह रहे थे, जिसमें हमारे 42 सोल्स बनते हैं और 8 की 8 फैमिलीज़ बीपीएल से थी। अफसोस की बात है। और इनमें से आज की डेट में भी 6 लोग जो हैं वो बासिलसिला मजदूरी आउट ऑफ स्टेट हैं। कोई दिल्ली है, कोई बम्बे है, कोई कहीं काम कर रहा है। तो बहरहाल इमीडिएटली जैसे हमें पता चला, पूरी डिवीजनल एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ पहुँच चुकी गई अलॉन्ग विद फायर सर्विस, तो इधर आके हमने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। तो हमारे पास एक गाड़ी थी, एक हमें पुंछ से डिमांड करनी पड़ी, 2 आर्मी की आ गई। तो इस वक्त तक हमने 5 जो थी वो गाड़ियाँ यहाँ यूटिलाइज़ की हैं, पानी हमने बहाया और आग लगी है। इनका ज़बरदस्त नुकसान हुआ है। और इनमें इस घर में 2 लड़कियों की शादी भी थी, एक 15 नवंबर को, एक 22 नवंबर को बारात थी उनकी। उनका भी जो जहेज़ इनने अपनी हैसियत के मुताबिक बना के रखा था, बिल्कुल इनका सर सिंगल पैनी भी नहीं बचा है, यहाँ कुछ नहीं बचा, आपने देख लिया। सर ऐसे है कि जो रिलीफ में आता है, हमारा डी साहब इवनिंग को पहुंच रहे हैं, वो बिज़ी हैं इलेक्शन के सिलसिले में, वो खुद भी तशरीफ़ ला रहे हैं। फ़िलहाल हमने इनको इमीडिएटली जो है 4 क्विंटल जो है चावल, 2 क्विंटल हमने दे दिया इनको आटा और 40 लीटर केरोसिन ऑयल हमने डिस्पर्स कर दिया है। बाकी हमारा 1 क्विंटल चावल और 2 क्विंटल राइस अभी पहुँच रहा है। रिलीफ की गाड़ी लोड हो चुकी है, एम्बुलेंस, वो जब आ जाती है हम आपको बता देते हैं कितनी पहुँची, आपके सामने हम यहाँ डिस्पर्स कर देंगे।